Good morning, class. Today, we'll start the first chapter of your book, First Flight. The chapter name is A Letter to God by G.L. Funes. So, let's start. They say faith can move mountains. But what should we put out faith in? This is the question the story delicately poses. So, ऐसा कहा जाता है कि faith, विश्वास जो है, वो mountains, बड़े-बड़े mountains को भी move कर सकता है, हिला सकता है. But क्वेश्चन ये है कि हमें अपना फेथ किस पे रखना चाहिए, किस पे फेथ करना चाहिए. सो ये जो स्टोरी है, इट डेलिकेटली पॉजेस दिस क्वेश्चन. ये इस क्वेश्चन पे बेस्ड ही स्टोरी है कि हमें किस पे फेथ करना चाहिए. सो इन दिस स्टोरी देयर इज़ अ कैरेक्टर लेंचो. सो लेंचो इज़ अ फार्मर हु राइट्स अ लेटर टू गॉड व्हेन हिज क्रॉप्स आर रेंट आस्किंग फॉर 100 पेसोस. सो इस स्टोरी में एक कैरेक्टर है लेंचो हु इज़ अ फार्मर. वो गॉड को लेटर लिखता है व्हेन हिज क्रॉप्स आर डिस्ट्रॉयड, जब उसके क्रॉप्स जो हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. एंड इन दैट लेटर ही वाज आस्किंग फॉर 100 पेसोस. वो गॉड से 100 पेसोस की डिमांड करता है. पेसोस इज़ अ करेंसी. डज लेंचोज लेटर रीच गॉड? क्या लेंचो का वो लेटर गॉड तक पहुँचता है? डज गॉड सेंड हिम द मनी? क्या गॉड ने उसे मनी सेंड की? So, these are the questions. Let's start. The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. From this height, one could see the river and the field of ripe corn, dotted with flowers that always promised a good harvest. The only thing the earth needed was a downpour, or at least a shower. Throughout the morning, Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but see the sky towards the northeast. Okay, so the house, the only one in the entire valley. Here, the writer is talking about the house of Lencho. Lencho ka jo house hai, wo us puri entire valley mein sirf ek house tha, jo wahan situated tha. So his house was the only one which was situated in the entire valley. And it was situated on the crest of a low hill. Crest means top of the hill. So, वहाँ पे एक low hill, एक छोटी पहाड़ी थी जिसके crest पे, जिसके top पे उसका वो घर situated था. And from that height, he could see the river and the field of corn. So, उस अपने घर से Lencho easily नीचे एक river flow कर रही थी और corn का field था, उसे easily देख सकता था. और उस field में उस corn के फ्लावर्स भी थे, मींस वो कॉर्नफील्ड राइप थी, उसमें फ्लावर्स आ चुके थे. और उन फ्लावर्स को देख के ऐसा लग रहा था कि बहुत ही अच्छी हार्वेस्ट, बहुत अच्छी फसल होने वाली थी. द ओनली थिंग द अर्थ नीडेड वाज डाउनपो. डाउनपो मींस हैवी रेन. ओके, सो सिर्फ किस चीज़ की रिक्वायरमेंट थी उस टाइम पे? सिर्फ हैवी रेन या रेन की रिक्वायरमेंट थी अर्थ को उस टाइम पे. So, either downpour or at least a shower. Shower means mild rain. Okay? हल्की फुल्की बारिश. And downpour means heavy rain. So, उस time पे उस corn field को या तो अच्छी rain, heavy rain की ज़रूरत थी, downpour की ज़रूरत थी, या फिर at least shower, कोई mild, हल्की सी mild rain भी हो जाती. So, that was enough for that field. Throughout the morning, पूरे मॉर्निंग्स होते ही लेंचो, हु न्यू हिज फील्ड इंटीमेटली, हैड डन नथिंग एल्स बट सी द स्काई टुवर्ड्स द नॉर्थ ईस्ट. लेंचो जानता था कि अर्थ को ज़रूरत है उस टाइम पे वाटर की, रेन की. सो वो इस होप के साथ क्या कर रहा है? स्काई की तरफ देख रहा है, टुवर्ड्स द नॉर्थ ईस्ट, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट विंड की तरफ से ही बारिश होती हो सकती थी उस टाइम पे. सो ही वॉज लुकिंग एट द स्काई एट दैट टाइम. Now we are really going to get some water, woman. Now here, while looking at the sky, Lencho talking with a woman. Maybe she was his wife. So वो उस time पे एक woman से बात कर रहा है, अपनी wife से बात कर रहा है, that we are really going to get some water. He was sure, वो sure है कि बारिश होगी. The woman who was preparing supper, supper means meal, evening meal. So उस टाइम पे वो वुमेन क्या कर रही थी? सपर, इवनिंग का मील प्रिपेयर कर रही थी.
She replied, yes, God willing. वो कहती हाँ शायद God चाहते हैं कि बारिश हो. The older boys were working in the field while the smaller ones were playing near the house until the woman called to them all, come for dinner. So वहाँ पे जो older boys थे वो field पे work कर रहे थे while the smaller one बाकी जो छोटे बच्चे थे वो घर के पास ही खेल रहे थे until जब तक कि women उस वुमेन ने उन्हें कॉल करके बुलाया नहीं उन्हें बुलाया नहीं फॉर द डिनर. इट वॉज ड्यूरिंग द मील दैट जस्ट एज लेंचो हैड प्रेडिक्टेड बिग ड्रॉप्स ऑफ रेन बिगैन टू फॉल. ओके वो मील ही ले रहे थे वो अपना खाना ले रहे थे उसी टाइम पे जस्ट एज लेंचो हैड प्रेडिक्टेड जैसा कि लेंचो ने प्रेडिक्ट किया था पहले से ही बता दिया था कि बारिश होगी वहाँ पे रेन के बड़े बड़े ड्रॉप्स गिरने लगते थे. In the northeast, huge mountains of clouds could be seen approaching. और northeast mountains की तरफ से बहुत ही huge clouds दिख रहे थे. Sorry, northeast side से clouds के बड़े बड़े mountains means काफ़ी ज़्यादा clouds approach कर रहे थे approach करते हुए दिख रहे थे means आगे बढ़ रहे थे. The air was fresh and sweet. जब बारिश होती है तो वो जो एयर होती है बहुत माइल्ड बहुत फ्रेश हो जाती है. सो उस बारिश के कारण एयर जो थी वो बहुत फ्रेश और स्वीट हो गई थी. द मैन वेंट आउट फॉर नो अदर रीज़न दैन टू हैव द प्लेजर ऑफ फीलिंग द रेन ऑन हिज बॉडी. सो ये बारिश देखते ही लेंचो बाहर गया विदाउट एनी रीज़न उसके पास कोई रीज़न नहीं था. सिर्फ क्या रीज़न था कि वो उस प्लेजर को फील करना चाहता था उस खुशी को फील करना चाहता था जब रेन के ड्रॉप्स उसकी बॉडी पे आ रहे थे गिर रहे थे उस प्लेजर को उस खुशी को फील करने के लिए वो बाहर जाता है. एंड व्हेन ही रिटर्न ही एक्सक्लेम्ड और जब वो वापस घर पे आता है तो वो कहता है दीज आरंट रेन ड्रॉप्स फॉलिंग फ्रॉम द स्काई. वो कहता है कि ये रेन ड्रॉप्स नहीं हैं जो स्काई से गिर रहे हैं एक्चुअली दे आर न्यू कॉइंस एक्चुअली वो न्यू कॉइंस हैं. द बिग ड्रॉप्स आर 10 सेंट पीसेस एंड द लिटल वंस आर 5. फिर वो कहता है कि ये जो बड़े बड़े ड्रॉप्स हैं बिग ड्रॉप्स हैं दे आर 10 सेंट पीसेस वो 10 सेंट्स हैं और जो छोटे हैं जो छोटे ड्रॉप्स हैं वो 5 सेंट्स हैं. एक्चुअली ही इज़ कंपेयरिंग द रेन ड्रॉप्स विद द मनी विद द कॉइंस जस्ट बिकॉज उसे पता है कि जब उसकी अच्छी फसल होगी तो उसे फ़ायदा होगा उसको प्रॉफिट होगा. ओके सो दैट्स वाई ही वॉज कंपेयरिंग द रेन ड्रॉप्स विद द कॉइंस. With a satisfied expression, he regarded the field of ripe corn with its flowers, draped in a curtain of rain. So, regarded means observed. So, with a satisfied expression, क्योंकि he was hoping for the rain, वो hope कर रहा था कि बारिश हो और ऐसा हो गया. So, he was satisfied. So, अपने उस satisfied expression के साथ वो regard करता है, observe करता है अपने उस field को, field of राइप कॉर्न अपने उस राइप कॉर्न के फील्ड को ऑब्जर्व करता है जिनमें फ्लावर्स थे और वो कैसे लग रहे थे ड्रैप्ड मींस कवर्ड. और इस टाइम पे आफ्टर द रेन वो जो कॉर्न फील्ड है इट वाज ड्रैप्ड इन अ कर्टन ऑफ रेन वो रेन के कर्टन से एक रेन से कवर हो चुका था हर तरफ बारिश की बूंदें थी. But suddenly a strong wind began to blow. लेकिन suddenly क्या होता है काफ़ी strong wind चलने लगती है blow करने लगती है and along with the rain very large hailstones began to fall. लेकिन पहले तो बारिश हो रही थी heavy rain but थोड़ी ही देर में suddenly वहाँ पे strong wind blow करने लगता है और अपने साथ बारिश के साथ बड़े बड़े hailstones. Hailstones means pieces of frozen snow, ओले वो गिरने लगते हैं. These truly did resemble new silver coins. Actually उसे देखने से क्या लग रहा था The hailstones look like resembles means दिख रहे थे It looks like. So the hailstones looks like new silver coins because of their color, white color, वो silver coins की तरह दिख रहे थे. The boys exposing themselves to the rain. वो जितने भी बॉयज़ थे वो बाहर चले जाते हैं खुद को बारिश मींस बारिश में भीगने लगते हैं. इन द रेन रन आउट टू कलेक्ट द फ्रोजन पर्ल्स. फ्रोजन पर्ल्स मींस द हेल स्टोन्स. सो वो जो बॉयज़ हैं उनके लिए तो वो फ़न था सो वो बाहर चले जाते हैं उन
फ्रोजन पर्ल्स को, मीन्स उन हेल स्टोन्स को के पीसेस को कलेक्ट करने के लिए। इट्स रियली गेटिंग बैड नाउ, एक्सक्लेम द मैन। अब लेंचो कहता है बिकॉज द अर्थ रिक्वायर्ड द रेन नॉट द हेल स्टोन्स, क्योंकि हेल स्टोन्स जो होते हैं, जो फ्रोजन स्नो होती है, जब वो काफ़ी हाइट से जब नीचे गिरते हैं तो उनमें काफ़ी प्रेशर होता है, और जब वो फील्ड पे गिरते हैं तो जितनी भी फसल है वो बेकार हो जाती है। सो अब लेंचो, अर्लियर लेंचो वॉज वेरी हैप्पी, राइट, बट आफ्टर द हेल स्टोन ही बिकेम सो वारेड, सो डिसअपॉइंटेड। सो वो काफ़ी दुखी हो जाता है और वो क्या कहता है, दैट इट्स रियली गेटिंग बैड नाउ, अब तो चीज़ें काफ़ी बुरी हो रही हैं। आई होप इट पासिस क्विकली, वो कहता है मैं होप करता हूँ कि ये जल्दी ही ख़त्म हो जाए, कि मेरी क्रॉप डिस्ट्रॉय होने से पहले ये हेल स्टोन बंद हो जाए, हेल स्टोन फॉल होना। इट डिड नॉट पास क्विकली बट अनफॉर्चुनेटली हेल स्टोन बंद नहीं हुआ, उसका फॉलिंग बंद नहीं हुआ। फॉर एन आर द हेल रेन ऑन द हाउस, फॉर एन आर वो जो हेल था, वो हेल स्टोन, वो रेन होता गया, गिरता गया, उसकी बारिश होती गई घर पे, फील्ड्स पे, गार्डन पे, हिल साइड पे, एंड द होल वैली, हर तरफ हेल स्टोन्स ही थे, वो पीसेस ही थे फ्रोजन स्नो के। द फील्ड वॉज वाइट एज इफ कवर्ड विथ सॉल्ट, और वो पूरी ही फील्ड, द कॉर्न फील्ड, इट लुक्स लाइक द सॉल्ट एज इफ कवर्ड विथ सॉल्ट, वो पूरी फील्ड ऐसे वाइट हो गई थी जैसे वो किसी ने उसको सॉल्ट से कवर कर दिया, क्योंकि सॉल्ट का कलर भी वाइट होता है, राइट। नॉट अ लीफ रिमेंड ऑन द ट्रीज, एक भी लीफ ट्रीज पे नहीं बची। द कॉर्न वॉज टोटली डिस्ट्रॉयड, कॉर्न फील्ड में जितने भी कॉर्न थे वो सब कुछ डिस्ट्रॉय हो गए थे। द फ्लावर्स वर गॉन फ्रॉम द प्लांट्स, प्लांट से जो फ्लावर्स थे, जो डॉटेड वो एक लाइन में थे, वो सभी डिस्ट्रॉय हो गए, चले गए, मीन्स टूट के गिर गए। लेंचो's सोल वॉज फिल्ड विथ सैडनेस, अर्लियर ही वॉज हैप्पी बट नाउ ही वॉज फिल्ड विथ सैडनेस, अब वो काफ़ी डिसअपॉइंट हो चुका था, बहुत सैड हो चुका था। वेन द स्टॉर्म हैड पास्ड, जब स्टॉर्म चला गया, तूफान चला गया, ही स्टूड इन द मिडल ऑफ द फील्ड एंड सेड टू हिज सन्स, उस टाइम पे वो अपने फील्ड के मिडल पे खड़ा होकर के अपने सन से कहने लगा, अ प्लेग ऑफ लोकस्ट, लोकस्ट आर द इंसेक्ट्स विच फ्लाई इन बिग स्वॉर्म्स एंड डिस्ट्रॉय क्रॉप्स। लोकस्ट एक टाइप का इंसेक्ट है जो क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय कर देता है, और वो ग्रुप में ही चलता है, बिग स्वॉर्म, स्वॉर्म मीन्स ग्रुप। सो वो क्या कहता है अपने सन से, लेंचो, अ प्लेग ऑफ लोकस्ट वुड हैव लेफ्ट मोर दैन दिस, द हेल हैज लेफ्ट नथिंग, दिस ईयर वी विल हैव नो कॉर्न। He was very disappointed. So वो क्या बोल रहा है कि locust के plague means a large number of. So locust के group, ये जो हुआ है, it is like a plague of locust. जिस तरह से locust insect पूरे crop को destroy कर देता है, वैसे ही इस hail ने like a locust हमारे पूरे field को destroy कर दिया है, और इसके कारण अब कुछ भी नहीं बचा है, जितना भी फील्ड था, जितना भी कॉर्न था, वो सब डिस्ट्रॉय हो चुका है और कुछ नहीं बचा। दिस ईयर वी विल हैव नो कॉर्न, इस साल हमारे पास कॉर्न नहीं होगा, क्योंकि उसकी फसल ख़राब हो चुकी है, डिस्ट्रॉय हो चुकी है। दैट नाइट वॉज अ सोरोफुल वन, वो रात उनके लिए काफ़ी सोरोफुल थी, बहुत दुखी थे सभी लोग, बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट थे। ऑल आवर वर्क फॉर नथिंग, देयर इज़ नो वन हु कैन हेल्प अस, वी विल ऑल गो हंग्री दिस ईयर। सो सभी बहुत ज़्यादा सैड हो चुके थे, वो कह रहे, उनका वो आपस में डिस्कस कर रहे हैं, लेंचो कह रहे हैं कि हमारा सारा काम वेस्ट हो गया, हमारी सारी मेहनत बेकार हो गई, हमारे पास कुछ नहीं है, एंड नोबडी कैन हेल्प अस, अब हमारी कोई भी हेल्प नहीं कर सकता, इस ईयर तो हम सभी हंग्री रहने वाले हैं। बट इन द हार्ट्स ऑफ ऑल हु लिव्ड इन दिस सॉलिटरी हाउस इन द मिडल ऑफ अ वैली, देयर वॉज अ सिंगल होप, हेल्प फ्रॉम गॉड। लेकिन इस सिचुएशन, इस प्रॉब्लम के बाद भी इन द हार्ट ऑफ ऑल मीन्स लेंचो एंड हिज फैमिली, उन सभी के हार्ट में एक, जो कहाँ रह रहे थे, हु लिव्ड इन दैट सॉलिटरी हाउस, सॉलिटरी मीन्स अलोन, क्योंकि इन द अर्लियर आई टोल्ड दैट हिज हाउस वॉज ओनली वन इन द एंटायर वैली, उस पूरे वैली में उसका घर एक अकेला अलोन था। सो उस वैली के मिडल में
वो एक अकेला घर, उसमें रहने वाले जो लोग थे उनके हार्ट में कहीं ना कहीं एक सिंगल होप था, एक आशा अभी भी थी फ्रॉम द गॉड। किसकी थ्रू उनके उन्हें हेल्प के का होप था? गॉड के थ्रू। डोंट बी सो अपसेट इवन दो दिस सीम्स लाइक अ टोटल लॉस, रिमेंबर नो वन डाइज ऑफ हंगर। ओके, सडनली वो लोग क्या बोलते हैं, दैट यर लेंचो सेड दैट डोंट बी सो अपसेट, बहुत अपसेट मत हो। इवन दो दिस सीम्स लाइक अ टोटल लॉस, हालांकि ऐसा दिख रहा है कि सब कुछ डिस्ट्रॉय हो चुका है, सब कुछ लॉस हो चुका है सब कुछ, बट रिमेंबर नो वन डाइज ऑफ हंगर, वो बोलता है लेकिन कोई भी भूख से नहीं मरता। ठीक है, सो दिस इज द होप, दिस इज द फेथ इन गॉड। ओके, दैट्स वॉट दिस से, नो वन डाइज ऑफ हंगर। फिर वो लोग कहीं ना कहीं होपफुल होते हैं और अग्री करते हैं कि यस गॉड विल हेल्प अस बिकॉज नो वन डाइज ऑफ हंगर, कोई भी हंगर से नहीं मरता है। ऑल थ्रू द नाइट लेंचो थॉट ओनली ऑफ हिज वन होप, द हेल्प ऑफ गॉड हुज आईज एज ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड सी एवरीथिंग इवन वॉट इज डीप इन वंस कंसाइंस। सो पूरी रात, ऑल थ्रू द नाइट लेंचो सिर्फ एक सोच के साथ ही चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा था, एनालिसिस कर रहा था कि ओनली ऑफ वन हिज वन होप, अपने उस एक होप के साथ जो क्या था कि उसे गॉड की तरफ से हेल्प मिलेगी। हुज आइज, क्योंकि गॉड की आइज जो हैं वो सब कुछ देखती हैं, एज ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, जैसा कि गॉड इंस्ट्रक्ट, जो भी होता है वो गॉड की मर्जी से होता है, गॉड सबको इंस्ट्रक्ट करता है, गॉड सब कुछ देखता है, ही सीज एवरीथिंग इवन वॉट, यहाँ तक कि किसी के कंसाइंस, किसी के मन में जो बातें हैं वो भी गॉड जान जाते हैं, गॉड इज एवरीवेयर, राइट। सो लेंचो के अंदर ये होप था कि गॉड हम लोगों की प्रॉब्लम को समझेंगे और हमारी हेल्प करेंगे। लेंचो वॉज एन ऑक्स ऑफ अ मैन वर्किंग लाइक एन एनिमल इन द फील्ड्स। ऑक्स ऑफ अ मैन मीन्स हार्ड वर्किंग, सो लेंचो एक हार्ड वर्किंग मैन था जो अपने फील्ड्स में एक एनिमल जैसा वर्क करता था, बट स्टिल ही न्यू हाउ टू राइट, लेकिन उसे फिर भी पता था, ही वॉज लिटरेट, वो लिखना जानता था। द फॉलोइंग संडे एट डे ब्रेक ही बिगैन टू राइट अ लेटर। सो नेक्स्ट संडे डे ब्रेक में उसने सुबह, डे ब्रेक मीन्स द मॉर्निंग, जैसे ही सुबह हुई उसने क्या किया, उसने लेटर लिखना शुरू किया। ही बिगैन टू राइट अ लेटर विच ही हिमसेल्फ वुड कैरी टू टाउन, जिसे वो खुद टाउन लेकर के गया एंड प्लेस इन द मेल, और उसे मेल में डाल दिया। इट वॉज नथिंग लेस दैन अ लेटर टू गॉड, वो क्या था, वो एक लेटर था जो गॉड के लिए था। गॉड ही रोट, उसने क्या लिखा, गॉड इफ़ यू डोंट हेल्प मी माई फैमिली एंड आई विल गो हंग्री दिस ईयर। वो बोलता है, वो लिखता है कि गॉड अगर आपने हमारी हेल्प नहीं की, अगर आपने मेरी हेल्प नहीं की तो मेरी फैमिली और मैं इस आने वाले ईयर में हंग्री ही रह जाएंगे, भूखे ही रह जाएंगे। आई नीड 100 pesos इन ऑर्डर टू सो माई फील्ड अगेन, मुझे किस चीज़ की नीड है, आई नीड 100 pesos, मुझे 100 pesos की ज़रूरत है जिससे कि मैं, इन ऑर्डर टू सो माई फील्ड अगेन, जिससे कि मैं अपने फील्ड में फिर से सो कर सकूँ कॉर्न को, एंड टू लिव अंटिल द कॉर्न क्रॉप कम्स बिकॉज द हेल स्टॉप। और उन 100 pesos में वॉट ही हैड डिसाइडेड, कि उन 100 pesos में वो फिर से कॉर्न को सो करेगा, फिर से अपनी फसल को बोएगा, और बचे हुए पैसों से जब तक वो कॉर्न की जो क्रॉप है वो दोबारा नहीं आ जाती तब तक वो सर्वाइव करेगा, अपनी खाने की चीज़ों को परचेज करेगा। सो क्योंकि सब कुछ हेल स्टॉर्म से डिस्ट्रॉय हो चुका था। ही रोट टू गॉड ऑन द एनवेलप, और उसने उस एनवेलप में टू गॉड एड्रेस के लिए, उसने टू गॉड, हम जब लेटर लिखते हैं तो उसमें रिसीवर का एड्रेस लिखते हैं कि किसे हम सेंड कर रहे हैं, राइट। सो उसने टू गॉड लिख दिया एंड पुट द लेटर इनसाइड, और उसे मेल बॉक्स में डाल दिया। एंड स्टिल ट्रबल्ड, और अभी भी परेशान था, एंड वेंट टू टाउन, और टाउन जाता है। एट द पोस्ट ऑफिस, वो पोस्ट ऑफिस जाता है। ही प्लेस्ड अ स्टैम्प ऑन द लेटर, और उसे उस लेटर पे एक स्टैम्प लगाता है, एंड ड्रॉप्ड इट इनटू द मेल बॉक्स, और उस
लेटर को मेल बॉक्स में डाल देता है. वन ऑफ द एम्प्लॉयज हु वॉज अ पोस्ट मैन एंड ऑल्सो हेल्प्ड एट द पोस्ट ऑफिस वेंट टू हिज बॉस लाफिंग हार्टली एंड शोड हिम द लेटर टू गॉड. सो उस पोस्ट ऑफिस में एक एम्प्लॉय था, वन ऑफ द एम्प्लॉयज हु वॉज अ पोस्टमैन, एक पोस्टमैन वो क्या करता है, एंड दैट पोस्टमैन हेल्प एट द पोस्ट ऑफिस, उस पोस्ट ऑफिस में हेल्प ही करता था. सो वो अपने बॉस के पास हंसता हुआ, बहुत ज़्यादा हंसता हुआ जाता है, एंड ही शोड हिम द लेटर टू गॉड, और वो अपने बॉस को वो गॉड के लिए लिखा हुआ लेटर दिखाता है. Never in his career as a postman had he known that address. उसका कहना ये था कि अपने उस पूरे करियर में as a postman उसने उसको ये इस एड्रेस के बारे में नहीं पता था, वो नहीं जानता था ऐसा कोई एड्रेस जो गॉड के पास का हो. The postmaster, a fat, amiable fellow, also broke out laughing. But almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk commented. Okay, postman जिस बॉस के पास जाता है उस लेटर को शो करने के लिए, एक्चुअली ही वॉज द पोस्ट मास्टर. सो वो जो पोस्ट मास्टर है ही वॉज अ फैट, एमिएबल मीन्स फ्रेंडली, वो एक फ्रेंडली फैट फेलो था, फैट मैन था. वो उस लेटर को देखने के बाद, उसकी बातें सुनने के बाद वो भी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है. ही ब्रोक आउट लाफिंग बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन सडनली इमीडिएटली वो सीरियस हो जाता है, हंसते हुए वो अचानक सीरियस हो जाता है और उस लेटर को डेस्क पे टैप करता है, रखता है और कमेंट करता है. व्हाट फेथ, वो कहता है कि कितना विश्वास है. आई विश आई हैड द फेथ ऑफ अ मैन हु रोट दिस लेटर स्टार्टिंग अप अ करेस्पॉन्डेंस विथ गॉड. वो कहता है कि आई विश आई हैड अ फेथ ऑफ द मैन हु रोट दिस लेटर. मैं चाहता हूँ कि ऐसा ही विश्वास हो. और क्योंकि इतना विश्वास लेंचो के अंदर था दैट ही स्टार्टिंग अप अ करेस्पॉन्डेंस विद गॉड, लेंचो को गॉड पे इतना होप था कि वो गॉड से करेस्पॉन्डेंस मीन्स लेटर्स के थ्रू कॉन्वर्सेशन होना, उसे करेस्पॉन्डेंस कहते हैं. सो लेंचो ने गॉड के थ्रू अपने फीलिंग्स को शेयर करने के लिए लेटर का यूज़ किया. दिस शोज दैट उसे कितना ज़्यादा फेथ था गॉड पे. सो इससे बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर होता है वो पोस्ट मास्टर. सो इन ऑर्डर नॉट टू शेक द राइटर्स फेथ इन गॉड द पोस्ट मास्टर केम अप विद एन आइडिया. सो पोस्ट मास्टर जो कि बहुत ज़्यादा इम्प्रेस्ड था लेंचो के उस होप से, उस फेथ से, सो इन ऑर्डर नॉट टू शेक द राइटर्स फेथ इन गॉड, जिससे कि राइटर का मीन्स हियर हु इज़ द राइटर ऑफ द लेटर मीन्स लेंचो. सो पोस्ट मास्टर ये डिसाइड करता है या उसके माइंड में एक आइडिया आता है जिससे कि लेंचो का जो होप है, जो फेथ है गॉड पे, वो शेक ना हो सके, वो हिल ना सके, वो टूट ना सके. आंसर द लेटर, उसने क्या डिसाइड किया, उसके माइंड में आइडिया आया कि उसे आंसर करना चाहिए, रिप्लाई करना चाहिए लेंचो के इस लेटर का. बट वेन ही ओपन इट, लेकिन जब वो उस लेटर को ओपन करता है, इट वॉज एविडेंट दैट टू आंसर इट ही नीडेड समथिंग मोर दैन गुडविल इंक एंड पेपर. लेकिन जब पोस्ट मास्टर उस लेटर को ओपन करता है, उसे रीड करता है, तब उसे पता चलता है कि एक्चुअली ओनली गुडविल, अच्छाई, इंक एंड पेपर की हेल्प से वो उसे रिप्लाई नहीं कर सकता, उसे कुछ और भी देना पड़ेगा, उसे और भी चीज़ों के रिक्वायरमेंट है लेंचो के लेटर को रिप्लाई करने के लिए. बिकॉज इन दैट लेटर ही वॉज डिमांडेड, सॉरी ही डिमांडेड फॉर 100 pesos ना, लेंचो ने 100 pesos की डिमांड की थी. सो इंक, पेन एंड गुडविल, अच्छाई, ये इनफ नहीं था लेंचो के लेटर को रिप्लाई करने के लिए, उसे मनी भी सेंड करनी पड़ती. बट ही स्टक टू हिज रेजोल्यूशन, लेकिन जो उसका रेजोल्यूशन था, उसका जो डिटरमाइंड डिसीजन, उसका जो डिसीजन था पोस्ट मास्टर का, उसमें वो टक्ड अप रहा. मीन्स वो चेंज, ही वॉज स्टक अप, वो स्टक था अपने उस रेजोल्यूशन, अपने उस डिसीजन के साथ. ही आस्क फॉर मनी फ्रॉम हिज एम्प्लॉयज, उसने अपने एम्प्लॉयज से मनी की डिमांड की. ही हिमसेल्फ गेव पार्ट ऑफ हिज सैलरी, उसने खुद भी अपनी सैलरी का एक पार्ट दिया. एंड सेवरल फ्रेंड्स ऑफ हिज were obliged to give something for an act of charity.
एक्चुअली दैट वॉज एक्ट ऑफ चैरिटी, क्योंकि लेंसो का फील्ड डिस्ट्रॉय हो गया था. सो ये एक चैरिटी ही थी, मर्सी था, ठीक है. सो सब ने मिलजुल के पोस्टमास्टर के वहाँ पे जितने एम्प्लॉयज़ थे, पोस्टमास्टर ने अपनी खुद की सैलरी दी और बहुत से फ्रेंड्स ने भी एज अ चैरिटी कुछ कुछ चीज़ों को, कुछ कुछ पैसे कॉन्ट्रीब्यूट किए. इट वॉज इम्पॉसिबल फॉर हिम टू गैदर टुगेदर द 100 pesos, सो ही वॉज एबल टू सेंड द फार्मर ओनली अ लिटिल मोर देन हाफ. बट 100 pesos इज अ बिग अमाउंट, एक बिग अमाउंट है. सो उन वो दैट वॉज इम्पॉसिबल, उनके लिए पॉसिबल नहीं था कि वो 100 pesos को कलेक्ट कर ले. इतने सबसे कॉन्ट्रीब्यूशन के बाद, इतना कॉन्ट्रीब्यूशन होने के बाद भी 100 pesos कलेक्ट नहीं हो पाए. He was able to send the farmer only a little more than half. 100 pesos का half 50, और 50 pesos से कुछ ज़्यादा पैसे उन्होंने कलेक्ट किए. He put the money in an envelope addressed to Lencho and with it a letter containing only a single word as a signature got. So postmaster ने क्या किया, उसमें जो मनी उन्होंने कलेक्ट की उसको डाला और लेंचो का एड्रेस लिखने के बाद उसमें एज अ सिग्नेचर सिर्फ गॉड लिखा. उसने सिर्फ गॉड लिखा. क्यों लिखा उसने गॉड, क्यों लिखा? गॉड लिखने का रीज़न सिर्फ ये था क्योंकि वो लेंचो के फेथ को तोड़ना नहीं चाह रहा था, तभी तो वो उसकी हेल्प भी कर रहा था. सो उसने गॉड लिख के सिग्नेचर किया. द फॉलोइंग संडे लेंचो केम अ बिट अर्लियर. नेक्स्ट संडे लेंचो थोड़ा जल्दी ही आया दैन यूजल टू आस्क इफ देयर वॉज अ लेटर फॉर हिम. और उस वो क्यों गया था, ये पूछने के लिए कि क्या उसके लिए कोई लेटर आया है. इट वॉज द पोस्टमैन हिमसेल्फ हु हैंडेड द लेटर टू हिम. वो पोस्टमैन था जिसने उस लेटर को, पोस्टमैन ने खुद उस लेटर को उसे हैंड ओवर किया. वाइल द पोस्टमास्टर एक्सपीरियंसिंग द कंटेंटमेंट ऑफ अ मैन हु हैज़ परफॉर्म्ड अ गुड डीड लुक्ड ऑन फ्रॉम हिज ऑफिस. पोस्टमैन जिसने उस लेटर को, जिसने जिसे वो लेटर मिला था, उसी ने लेंचो के लिए वो लेटर, या लेंचो को वो लेटर हैंड ओवर किया. वाइल जो पोस्टमास्टर था वो अपने ऑफिस में बैठ के क्या एक्सपीरियंस करना चाह रहा था, वो एक्सपीरियंस कर रहा था, देख रहा था कि लेंचो के फेस पे उसका जो कंटेंटमेंट है, उसका जो सेटिस्फैक्शन है लेंचो का आफ्टर गेटिंग द मनी, वो एक्सपीरियंस करना चाह रहा था पोस्टमास्टर. सो वो अपने ऑफिस में बैठ के चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहा था क्योंकि वो पोस्टमास्टर ही था जिसके गुड डीड के कारण, जिसके अच्छाई के कारण लेंचो को वो मनी मिल रही थी. सो वो वहाँ ऑफिस में बैठा हुआ था. लेंचो शोड नॉट द स्लाइटेस्ट सरप्राइज ऑन सीइंग द मनी. लेंचो ने जब उस मनी को देखा, उसे थोड़ा भी स्लाइटेस्ट सरप्राइज, उसे थोड़ा भी सरप्राइज नहीं हुआ, उसको बिल्कुल सरप्राइज नहीं हुआ. सच वॉज हिज कॉन्फिडेंस, ये उसका कॉन्फिडेंस था गॉड पे. बट ही बिकेम एंग्री, लेकिन जब उसने मनी देखी तो वो गुस्सा हो गया, एंग्री हो गया. व्हेन ही काउंटेड द मनी, जब उसने मनी को काउंट किया. गॉड कुड नॉट हैव मेड अ मिस्टेक नॉर कुड ही हैव डिनाइड लेंचो व्हाट ही हैड रिक्वेस्टेड. वो क्या कहता है कि वो ये सोचता है कि गॉड से कोई गलती नहीं हो सकती, वो मिस्टेक नहीं कर सकते, और ना ही गॉड लेंचो के रिक्वेस्ट को डिनाई कर सकते हैं. ये सोच के वो काफ़ी एंग्री हो जाता है. इमिडिएटली लेंचो वेंट अप टू द विंडो. तुरंत ही लेंचो विंडो पे जाता है टू आस्क फॉर पेपर एंड इंक, और वहाँ जाके पेपर और इंक की डिमांड करता है. ऑन द पब्लिक राइटिंग टेबल ही स्टार्टेड टू राइट, और पब्लिक राइटिंग टेबल पे वो कुछ एक लेटर फिर से लिखना शुरू करता है. विथ मच रिंकलिंग ऑफ हिज ब्रो, रिंकलिंग ऑफ हिज ब्रो मीन्स एट दैट टाइम ही वॉज थिंकिंग, वो सोच रहा था कि उसे क्या लिखना है. कॉज्ड बाय द एफर्ट ही हैड टू मेक टू एक्सप्रेस हिज आइडियाज़, क्योंकि वो अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस करने के लिए सोच रहा है कि उसे कैसे अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना है. वो काफ़ी सोच करके अपने लेटर को लिखता है क्योंकि सडनली उसे वो लेटर लिखना पड़ रहा है. ही वॉज नॉट प्रिपेयर्ड फॉर राइटिंग दैट लेटर. व्हेन ही फिनिश्ड, जब उसने अपने लेटर को फिनिश किया, ही वेंट टू द विंडो टू बाय अ स्टैम्प. अपने उस लेटर को लिखने के बाद वो विंडो पे जाता है और स्टैम्प लेता है विच ही लिक्ड एंड देन अफिक्स टू द एनवेलप विद अ ब्लो ऑफ हिज फिस्ट. और वो क्या करता है, स्टैम्प लेने के बाद उसे लिक करता है, लिक करने के बाद उसे अफिक्स करता है, उस एनवेलप पे चिपकाता है एंड विद अ ब्लो ऑफ हिज फिस्ट, अपने फिस्ट अपनी मुट्ठी से उसको ब्लो करके जोर से मार के उसको चिपकाता है.
द मोमेंट द लेटर फेल इन टू द मेल बॉक्स, जैसे ही वो लेटर मेल बॉक्स में जाता है, द पोस्ट मास्टर वेंट टू ओपन इट, पोस्ट मास्टर तुरंत अंदर जाते हैं जिससे कि उस लेटर को पढ़ सके. इट सेड, उस लेटर में क्या लिखा था, गॉड ऑफ द मनी दैट आई आस्क्ड फॉर ओनली 70 pesos रीच्ड मी. उसने लिखा था, गॉड मैंने जो पैसे मांगे थे, जो डिमांड की थी, जो आपने सेंड किया है, उनमें से सिर्फ 70 pesos ही मुझ तक पहुँचे. सेंड मी द रेस्ट, बाकी का भी पैसा मुझे सेंड कीजिए, बाकी की मनी भी मुझे सेंड कीजिए. सिंस आई नीड इट वेरी मच, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मनी की. बट डोंट सेंड इट टू मी थ्रू द मेल, लेकिन मेल के थ्रू मुझे सेंड मत कीजिएगा. बिकॉज द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज आर अ बंच ऑफ क्रुक्स, लेंचो. क्यों क्यों मत सेंड कीजिएगा, बिकॉज अकॉर्डिंग टू लेंचो द पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज आर अ बंच ऑफ क्रुक्स. बंच ऑफ क्रुक्स मीन्स क्रुक्स का मतलब होता है डिसऑनेस्ट पीपल, और बंच का मतलब ग्रुप. सो लेंचो को क्या लगा, लेंचो को ये लगा, उसे ये फील हुआ कि गॉड ने तो 100 pesos सेंड किए, बट दीज बंच ऑफ क्रुक्स मीन्स दीज पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज हु आर वेरी क्रुक, डिसऑनेस्ट पीपल्स हैं ये सब. सो इन्होंने, उसे ऐसा लगा कि इन्होंने 30 pesos अपने पास रख के 70 pesos लेंचो को दिए. सो वो क्या रिक्वेस्ट करता है गॉड से, दैट प्लीज डोंट सेंड द मनी थ्रू द मेल. सो दिस वॉज एक्चुअली एन आयरनी. ओके सो दैट्स इट. थैंक यू.